तो यहाँ पे देख सकते हैं गाइस, इसका आज मुहूर्त कर दिया है रथ का और बर्ची बाने का। तो अभी ट्रैक्टर चल रहा है। तो बेटी बाप पे आल तो कहीं यहाँ भी से दिखलो गए डमरो शोर तो बने थोड़ी लकीर फिर मेल लावाल कहीं नहीं हो जाओ तो ये था गाइस आज का वीडियो। आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए छोटा सा। और मिलते हैं कि नए वीडियो में, जब तक के लिए जय किसान भाई।